ये वीडियो आपके लिए है। उसके बदलते लहजे ने समझाया मुझे हर तल्ला का इख्तिताम अज़ियतनाक होता है। दुआओं वाले तड़पते रहें मुसल्लों पर, नसीब वालों ने बिन मांगे पा लिया उस शख्स को। हाय वो आखिरी मोहब्बत की सिदा, मत जाओ छोड़कर खुदा के लिए। वो मेरी एक आवाज़ पर आने वाला आज खुदा के वास्ते पर भी नहीं आया। मुखलस लोग इंतज़ार करते हैं बगावत